दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हेल्थी फ्रेंड टीवी यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटी को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो। अस्थमा के लक्षण, कारण और घरेलू उपाय। हेलो फ्रेंड्स, हमारे स्वास्थ्य चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। इस चैनल पर हम आपको स्वास्थ्य से संबंधित हर जानकारी देते हैं। अगर आपको भी किसी विषय में जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमारे अगले वीडियो में हम उसके बारे में जानकारी जरूर देंगे। आज हम आपको बताने जा रहे हैं अस्थमा के लक्षण, कारण और घरेलू उपाय। आजकल बदलती जीवन शैली, वातावरण, प्रदूषण इत्यादि से अस्थमा जैसे रोगों में वृद्धि हो रही है। अस्थमा श्वसन तंत्र की एक गंभीर बीमारी है जिसमें सांस लेने में मुश्किल होती है क्योंकि सांस लेने वाली नलियों में सूजन आ जाती है। ऐसे में छाती में अकड़न सी महसूस होती है और सांस फूलने लगती है। इसमें खांसी भी बार बार आती है। अस्थमा के लक्षण। अस्थमा में फेफड़ों तक हवा सही से नहीं पहुंचती और सांस लेने में भी मुश्किल होती है। इसकी शुरुआत अधिक खांसी, सर्दी, जुकाम आदि से होती है। इस रोग के अन्य लक्षण इस प्रकार हैं: अत्यधिक खांसी का होना, खासतौर पर रात को, सोने में समस्या, सांस लेने में परेशानी, कसरत करने के बाद सांस लेने में समस्या, सीने में कसाव महसूस होना, बेचैनी होना और सांस लेते समय पसीना आना, कफ का हार्ड होना और बदबू आना। अस्थमा के कारण। अस्थमा का मुख्य कारण आजकल का दूषित पर्यावरण और प्रदूषण है। जब हम प्रदूषित वायु को अपने अंदर सांस के द्वारा लेते हैं तो हमें अस्थमा जैसा रोग हो सकता है। इससे सूजन आ जाती है और सांस नहीं ली जाती। इसके अलावा इसमें मुख्य कारण इस प्रकार हैं: अधिक धूल मिट्टी में रहना, घर में जानवर का होना, दूषित पर्यावरण और प्रदूषण, अधिक मात्रा में धूम्रपान और अल्कोहल का सेवन करना, सर्दी, फ्लू या खाद्य पदार्थ से एलर्जी होना, तनाव और चिंता, ज्यादा नमक वाले पदार्थों का सेवन भी अस्थमा का कारण हो सकता है। अस्थमा का उपचार। अस्थमा जैसा रोग होने पर डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। इससे आपको इस रोग से राहत मिलेगी। ऐसा कोई घरेलू उपाय नहीं है जो इस रोग की रोकथाम कर सके। हालांकि आप कुछ घरेलू उपाय से इस रोग को कम कर सकते हैं या इस रोग से राहत पाने में लाभदायक है। सरसों का तेल। सरसों के तेल में थोड़ा सा कपूर मिला लें और इसे गर्म करें। इस तेल को पीठ और छाती पर लगाने से दमा में रोगियों को राहत मिलती है। मेथी। पानी में 1 से 2 चम्मच मेथी दाना डालकर उबाल लें। अब इस पानी को छान लें और इस पानी में 2 चम्मच अदरक रस डालें और मिक्स कर लें। अंत में इस मिश्रण में शहद का 1 चम्मच डालकर अच्छे से घोल लें। इस मिश्रण को तैयार करके रख लें और रोजाना सुबह उठकर अस्थमा के रोगियों को पिलाएं। अच्छे परिणाम मिलेंगे। आंवला। आंवले के पाउडर के 2 चम्मच लें और उसमें शहद मिलाकर रोज सुबह अस्थमा के रोगी को पिलाने से इस रोग में कुछ राहत मिलती है। कॉफी। कॉफी पीने से अस्थमा के रोगी को इस बीमारी से थोड़ी राहत मिलती है। इसके अलावा अगर रोगी को सांस लेने में समस्या हो रही हो तो 1 कटोरी में शहद डालकर सूंघने से भी फायदा होता है। इस वीडियो को देखने का शुक्रिया। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।